खांसियां भी बाज़ दफ़ा दायमी हो जाती हैं। जो खांसियां दायमी हों और जिनका लंग्स से ताल्लुक़ हो, उनमें सिली अमराज से मिलती जुलती दवाएं काम करती हैं। मसलन बेसिलिनम है, फास्फोरस है, आर्सेनिक आयोडाइड है, कालीकाब है। ये वो दवाएं हैं जिनके ज़्यादा ताल्लुकात लंग्स से हैं गले के मुकाबले पर। लेकिन लेरिंग्स में अगर मुस्तकिल ख़राबी बैठ जाए तो उसके लिए अलग दवाएं हैं। इसमें लेरिंग्स की क्रॉनिक इरिटेशन पाई जाती है एल्यूमिना में, यानी डीप सीटेड खांसियां नहीं हैं। बाज़ खांसियां हैं जो कई किस्म की हैं, उसमें डिवाइड करके आपको उनको दवाओं के साथ बांधना होगा। बाज़ खांसियां होती हैं जो बेस ऑफ द लंग्स पे पाई जाती हैं, और अक्सर पुराने सिली मरीज़ जिनको दमे की भी शिकायत हो, उनके लिए एक अजाब बन जाती है ऐसी खांसी। वो बलगमी मादा थोड़ा सा लंग्स के बेस में पैदा हुआ है, उसको उठाते चले जाते हैं खांस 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 के। जितना वो गुजरता है रस्तों से उतना और ज़्यादा इरिटेशन पैदा करता जाता है, और उलट कर बाज़ दफ़ा 5-5 मिनट खांसते हैं बेचारे, और फिर उलट के जब तक वो बलगम का हिस्सा निकल ना जाए उनको चैन नहीं मिलता। इतनी देर में थोड़ा सा और बनकर फिर वो नीचे बैठना शुरू हो जाता है। बस क्रॉनिक खांसियां जिनका लंग्स के बेस से ताल्लुक हो, उनमें काली कार्ब एक नुमाया असर रखती है, और बाकी लंग्स से भी मगर बेस से ज़्यादा ताल्लुक रखती है। और आर्सेनिक आयोडाइड एक डॉक्टर हमारे वहाँ थे अफ्रीका में, डॉक्टर ज़ियाउद्दीन साहब, जानते थे आप उनको? बहुत ही गैर मामूली इखलास वाले, बहुत बाअखलाक, और रब्बा में जितनी देर रहे सारे रब्बा को उन्होंने अपना गिरविदा बनाया हुआ था। गरीब औरतों के वो हमदर्द और नादार मरीज़ों के लिए एक रहमत, बहुत अच्छा इंसान था। वो अफ्रीका गए तो वहाँ वो बहुत बीमार हो गए। उनको यही बीमारी थी, लंग्स के बेस से तकलीफ़ उठती थी, और बाद में गालबन इसी बीमारी से उनकी वफ़ात हुई। उनका बेटा आजकल एक वाक़फ़े ज़िंदगी डॉक्टर ग्वाटेमाला में काम कर रहा है, जमालुद्दीन। तो डॉक्टर ज़ियाउद्दीन साहब रब्बा में एक दफ़ा मुझे मिले, बड़े हम्बल से आदमी थे। मुझे मुस्कुराते हुए कहते हैं कि मैं तो एलोपैथी डॉक्टर हूँ, मगर मेरी ये खांसी है, इसका मेरा इलाज बताएं कोई। तो उनको मैंने एक तो ये दवा दी थी आर्सेनिक आयोडाइड और एक कालीकाब, और कुछ फ़ायदा हुआ, और कुछ बीमारी चूँकि क्रॉनिक थी ज़्यादा उन्होंने इस्तेमाल नहीं की होगी, फिर दोबारा औद कर आई। अफ्रीका जब थे तो ज़्यादा तकलीफ़ हो गई, तो उन्होंने बाकायदा इंग्लिस्तान आकर यहाँ के चोटी के होम्योपैथ से वक्त लिया, और उसको 100 पाउंड फीस भी दी और नुस्खा लिखवाया। तो जब मैं उनसे फिर मिला तो बहुत हंसते थे, मुझे कहते कि मैंने एक चीज़ दिखानी है। जेब से वो चिट निकाली कि ये नुस्खा है जो उस अंग्रेज़ ने मुझे लिख के दिया था, इतना मैंने खर्च किया, और ये एग्जैक्टली वही नुस्खा है जो आपने मुझे यहाँ मुफ्त दिया था। ऐसा कई दफ़ा होता है, कई दफ़ा हो चुका है। होम्योपैथ चाहे कहीं हो, किसी वक्त भी किसी को देखे, अगर वो इलामतों पर जाएगा तो वही दवाई देगा। इसलिए ज़्यादा खर्च करके लें या कम मुफ्त ले लें, ये आपकी मर्ज़ी है। हज़रत अब्बा जान जब बीमार थे तो रब्बा में कभी कभी मेरा भी दाव लगता था, थोड़ा सा मैं इलाज कर लेता था, लेकिन मुस्तकिलन तो भाई मुनव्वर की राजधानी थी एलोपैथिक की। तो छोटी अपा को, उम्मे मतीन को, वो भी इसको सुन रही होंगी, उनको याद है कि मैंने वहाँ एक दवाई उनकी अब तजवीज़ की, लेकिन उसको मामूली समझ के शायद इस्तेमाल किया या नहीं मुझे अब याद नहीं। अब्बा जान यहाँ इंग्लिस्तान आए,
55 में, उसी सफ़र में मैं भी आया था पहली दफ़ा। और सर जॉन एप्पल्टन था या इस किस्म का कोई नाम था, जो क्वीन का फिजिशियन हुआ करता था, उससे वक्त लिया और उसको काफ़ी फीस भी दी गई। उसने जो नुस्खा, जो पोटेंसी दी, वो मैंने ही वही थी जो मैंने रब्बा में दिया था नुस्खा, और उसी पोटेंसी में। तो मैं एक दफ़ा आया तो छोटी अब्बा बहुत हंस रही थी कि ये देख लो, तुम्हारा इलाज था। हमने कहा कि कोई फ़र्क नहीं, पता नहीं, घर की मुर्गी दाल बराबर, और अब ये इतना खर्च करके वही नुस्खा मिला है। तो होम्योपैथिक तुकबाजी नहीं है। अगर आप साइंटिफिक इलाज करेंगे तो हर जगह का डॉक्टर वही इलाज तजवीज़ करेगा। क्यों नहीं, वक्त हो रहा है।